दोस्तों बंदा देखो क्या कर रहा है, चाकू में धार लगा रहा है और क्या करने वाला है देख सकते हो आप लोग। दोस्तों इतना अच्छा चीज बनाने वाला है, इतना अच्छा है, आप लोग देख के बस चौंक जाओगे यार। यार मन चलो हाथ को साफ करके इतना पढ़ने की समय बनवाता है और इतना इस वाह क्या यार, क्या जुगाड़ लगाया है। और केले के पत्ते को क्या करने वाले हैं देख सकते हो आप लोग। अगर ऐसी चीज बनाने वाले हैं, ऐसी चीज तब तक आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए दोस्तों। तब तक इतना कुछ बनेगा तब तक। देखो दोस्तों सांप बना रहा है यार, क्या बना रहा है यार, क्या कुंडा बना रहा है यार, आप लोग देख सकते हो यार। सचमुच सांप का चल रहा है छोटा सा यार, ये एक गोली के चुटकी से बना रही यार, कितना बढ़िया सांप देखो यार। आप लोग लाइक कीजिए यार।